फर्क नहीं पड़ता तुम वीडियो बना रहे हो नहीं बना रहे हो। जब तुम जाते हो ना रास्ते में तो लोग मतलब 4-5 सेकंड के लिए बोलते हैं देखो साला वीडियो बना रहा है, फिर बस नॉर्मल उनके लिए वो अपना काम में बिजी हो जाते हैं, तुम अपने काम में बिजी हो जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। बनाते रहो बट जो करना है करते रहो। डोंट आर्ग्यू विद योरसेल्फ। बैठो, कहाँ जाओगे? भाई बैठो तुम, वहीं से उतारूंगा तुम्हें बिल्कुल। या के ऊपर रखियो पैर आगे को करके, ठीक है? चलो ऊपर जाओगे हाईवे पे? अच्छा मैं जाऊंगा जी। ये कब आ रहा है इसका? है ये कब आ रहा है? हाँ यू जी स्पेशल बताओ। कैमरा ही है। अब मैं आप 1 लाख का फ़ोन लगा ले तो वो ही है लगाने को, पर यूँ कैमरा ही अलग ही काम करेंगे। मतलब वो ये देखो स्कूटी को काम अलग है, जो स्पेशल वाई चीज़ के लिए बनाए हुए हो। आज की डेट में बताऊँ ना ऑनलाइन चल रहा हो, मतलब कर तो रहे ना आदमी मेहनत, लगो रहे ना कई चीज़ में तो वहाँ से भी कुछ ना कुछ आव है। ये बताओ वीडियो क्यों बना रही है पब्लिक? पागल थोड़ी है, मेहनत है भी भाई में। जैसे पढ़ाई करे ना आदमी, पढ़ाई मेहनत करे ऐसे ही वहाँ हर जगह पैसा, हर जगह। अब देखो वो ये जाना पता ही होगी। एक देखिए हम का वीडियो बना रहे हैं, वो कुछ घंटा फर्क नहीं पड़ रहा। बताओ देखो और मेरी तो कमाई आ ही रही है। सफर का सफर करके उसका अनुभव आनंद वो अलग है और वो अलग है। और हमको खाली इसको रिचार्ज करने का स्कूटी करनी, लेकिन दूसरे लोग अपना रिचार्ज करेंगे, इसमें पैसा लगाएंगे अपना। मेरे पास 20,000 का फ़ोन है, रहने दो, वो अपनों कमाई बढ़ानी है पहले। मैं जब तक अपनी कुछ बढ़िया 1 लाख रुपए 1-1.5 लाख की कमाई ना कर लूँ ना, वो जब तक कुछ वैसा नहीं करना पहले जी। वो तो कमाई बढ़ जाएगी तो साले सब आ जाएंगे फिर आराम से। अरे देखो यू मैंने ऐसे लगाया हो कि अपनी आ ही रही इतनी, तो या तो वो फ़र्क नहीं पड़ेगा। हाँ आ गए जी, बिल्कुल आ गए। टाइम लगे पर कर तो रहे ना आदमी, कर तो रहे बस। डायरेक्ट तो कोई हाँ तो कहाँ उतरोगे? जाओ मैं बता दूँगा। ठीक है ये कौन सी हालात है? हाँ ठीक है। अब वो ये देखो गाय को पढ़ाई में मैंने भाई मैं कह रहा हूँ बालक पढ़ भी रहे पर पढ़ाई नहीं कर रहे, फिर नौकरी ना लगती, फिर भागे फिर रहे, नौकरी ना कर ली 15-20 हज़ार की। सही बताऊँ तो मैं वही तो बीटेक करके ना मिल ली 15-20 हज़ार की, क्योंकि बालक बहुत है। हाँ वही तो। अब बताओ अब जो कहीं भी भर्ती है तुम सीधे चलो ना अभी।
बता दूँ हाँ जो पढ़ने वाला वही आज के डेट में ले गए हाँ। 99 है ना, अगर मैं कहाँ से अगर सवाल गिन रहा हूँ तो इसका सबसे पहले हो चले 99 के लिए जब का विचार का नंबर बाद में है। और क्या उन्हें तो टॉप चाहिए ना, टॉप टॉप चाहिए, जब टॉप हमें मिल रहा है तो कैसे दूध लेगा, वही तो। जब लेने पड़े जब टॉप मिल ही जा रहा है। मक्खन चाहिए कि सब मक्खन है। तुम्हारा भी काम है हमारा, ये बहुत कोई ना, मैं तो बड़ी आया मेहरबानी। ठीक है जी राम। ये काम भी करना चाहिए हाँ और क्या बताओ हमारे उसमें, क्योंकि हम रोड पर चल रहे हैं, हाँ किसी न किसी का आशीर्वाद, जैसे कहते हैं ना कि भैया किसी को लीदी चुटकी आगे आगे, मैं वो कह रहा हूँ कोई वो कर्म आगे आ गया। कोई जा रहा हो ना खुद पैदल लेडीज होगी तो मैं बेशक ना रोकूंगा, क्योंकि हाँ, लेडीज क्योंकि अगर मैं रोक लगूँ कहीं जमाना दूसरा कोई वैसे चाहे मुझे दूसरा देख के रोक रहा है। रोक रो हाँ। आदमी अगर हाथ दे रहा हूँ मैं पहले ही रोक लूंगा, क्या खुद ही रोक लूंगा। मैं बेटा संदर्भ का ड्राइवर हूँ, मैं अगर गाड़ी लेके जा रहा हूँ ना, क्योंकि अलग कंडीशन दिख जा, लुटेरे की अलग दिख जाएगी, परेशान की अलग दिख बात जाएगी, तो कोई जाने सही है, वाला वो तो- अलग दिख हाँ। जाएगी। मैं खुद रोक के, हाँ दिल में जगह होनी चाहिए, वाहन में जगह ना हो ना, तुम्हारा फर्ज है रोकने का, भैया जगह दिख के बैठ जा, अब जगह बताओ बना क्या है। हो जाएगा, बस भगे जा जब भी जा खाली रहे वो आशीर्वाद दे के तो जाएगा, कहीं ना कहीं और मिले। हाथ दे रहे हैं ना रोके, देख बहन जो खाली चलागा, रोकी नहीं, वो बद्दुआ ही देगा। ऐसे ये ये है। गाली देगा। अरे अच्छा काम करोगे, दुआ फ्री की मिलनी है। बिल्कुल ये चीज ऐसी है कि भाई साहब ये परमात्मा से मेल है सीधा, हाँ। दुआ और बद्दुआ नहीं। ऐसे- अच्छा भैया ठीक है जी।